इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताने वाला हूँ वीवो Y23 ईयरफोन साउंड प्रॉब्लम के बारे में। अगर आपको भी वीवो Y23 में ईयरफोन के साउंड में प्रॉब्लम आ रही है तो आप किस तरीके से इसको फिक्स कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए, अगर आपको भी वीवो Y23 में ईयरफोन साउंड की इशू आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, तो किस तरीके से इसको फिक्स किया जाए, काफ़ी ईजी है। बस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। इसमें आपको जो प्रॉब्लम आ रही है वो कुछ वजह से आ रही है, वो वजह समझते हैं। वजह अगर आपको पता चलती है, रीज़न आपको पता चलता है, देन आप उस प्रॉब्लम को अपने आप फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना है, सेटिंग को ओपन कर लेना है एंड सेटिंग को ओपन करने के बाद जो है आपको सिस्टम अपडेट पर चले जाना है एंड एक बार चेक कर लीजिएगा कि यहाँ पर कोई सिस्टम अपडेट आया है क्या। देखिए, काफ़ी टाइम तक हम जो है नया वर्जन अगर आता है फ़ोन में सिस्टम का तो उसे अपडेट नहीं करवाते, तो वो इशू प्रॉब्लम्स आना शुरू होती है। तो ठीक है, एक बार सिस्टम अपडेट को ज़रूर चेक कर लीजिए। यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन बता रहा है, तो लेटेस्ट वर्जन आपके पास भी होना चाहिए। ठीक है, लेटेस्ट वर्जन है। अगर आपको अभी भी मतलब इसे आपने अपडेट नहीं किया था, अपडेट करने के बाद भी इश्यू आ रही है, या फिर आपको ऑलरेडी अपडेट है, उस केस में क्या करना है आपको, जो आप ईयरफोन्स यूज़ कर रहे हो देन उसमें प्रॉब्लम है। क्योंकि वीवो का जो भी डिवाइस है A23 या फिर अदर डिवाइस, तो सभी डिवाइस में ईयरफोन को कोई भी इश्यू नहीं आ रही है, देन आपको जो है ईयरफोन्स को अपने चेंज करवा लेना है। क्योंकि कई बार जो है ईयरफोन्स हम मार्केट से मंगवाते हैं, कम दाम पैसों में लेते हैं, या फिर अगर कभी कभार हमारे डिवाइस के साथ भी मिलते हैं, डिवाइस के साथ अगर आते हैं तो भी उसमें भी इशू हो सकता है। तो ठीक है, मतलब एक बार आप जो है किसी शॉपी पर जाइए, शॉप पर जाइए एंड वहाँ पर डायरेक्टली वहाँ चेक करके आप ख़रीद सकते हैं। क्योंकि ये प्रॉब्लम आपके ईयरफोन्स की है, ना तो आपके फ़ोन की ये प्रॉब्लम है, ना तो मतलब कोई इशू है। देखिए, ईयरफोन्स आप काफ़ी मतलब सस्ते खरीदते हैं, 50 80 90 रुपए के, एंड उस केस में ये 2 4 दिन तो चल जाते, कभी कभार चलते भी नहीं है। हाँ, या फिर अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ईयरफोन सही है बट हमारी डिवाइस में ही कुछ इश्यू है, उस केस में आपको एक काम और बता देते हैं। आपको अपने फ़ोन को फिर रीसेट कर लेना है। ठीक है, एक बार रीसेट कर लीजिएगा। अगर आपके मन में कोई डाउट है कि हमारी डिवाइस में ही ये प्रॉब्लम है, ईयरफोन की कोई गलती नहीं है, तो उस केस में यहाँ पर आपको जो है मोर सेटिंग, या फिर मोर सेटिंग में चले जाइएगा। देन यहाँ पर आपको जो है बैकअप एंड रिसेट का ऑप्शन है, उसके ऊपर टैप करें। यहाँ से जो है इरेज ऑल डाटा का जो ऑप्शन है उसे आप यहाँ से हटा सकते हैं, मतलब यहाँ से आप फ़ोन रीसेट कर सकते हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप एक बार जो है बैकअप ज़रूर ले लीजिएगा। अपने डिवाइस का बैकअप लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो भी आपको इंपॉर्टेंट डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए, चाहे व्हाट्सएप हो गया, चाहे ईमेल आईडी वगैरह जो भी हो। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर सकते हैं।